हाय गाइस, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल बिफोर भोपाल। आज हम आपको दिखाएंगे कंडेंसर कॉइल को किस तरीके से लीकेज वगैरह को चेक करते हैं। ये मेरे पास कंडेंसर कॉइल है, आप देख सकते हैं। ये मेरे पास कंडेंसर कॉइल है। इसके अंदर हमने नाइट्रोजन प्रेशर होल करने के बाद इसको हमने टैंक में डुबाया हुआ है और किस तरीके से चारों तरफ हम चेक कर रहे हैं कि कंडेंसर कॉइल कहीं से लीकेज तो नहीं है। इसका लीकेज मुझे 2 जगह से मिला था और डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक में डाल दूंगा, आप देख सकते हैं। फिर मैंने उसको लीकेज को बंद करा। अब मैं इसको दोबारा चेक कर रहा हूँ इसका लीकेज प्रॉपर बंद हुआ कि नहीं हुआ है, आप देख सकते हैं। बाकी इसकी नेक्स्ट वीडियो पैक करके बताएंगे।